ये क्या है? डब्बे से ज्यादा तो मेरे दिल की आवाज आ रही है। वो देखो, वो रहा। तो ये बात है। अरे पंछियों, आज आपकी आजादी का दिन है। यूजुअली तुम लोगों को मारते हो ना, तो फिर आज डब्बा क्यों? इसका काम तो यही है ना। वो मैं पंछियों को म्यूजिक सुनाता हूँ। ए तू जा, 8 आने के चने खरीद लेना। चने? चल हट। 20 रुपए का रिचार्ज है, पर कितना भाव खाता है? आप यहाँ कैसे? ओह, एक अर्जेंट फोन करना था। घर पर सिग्नल नहीं है, यहाँ मिलेगा, इसीलिए दादाजी ने यहाँ भेज दिया। यहाँ से आगे मैं लेकर जाता हूँ, चलो। वैसे तुम्हारा गांव कौन सा है? हैदराबाद। हॉलिडेज में दादाजी से यहाँ मिलने आई हूँ। अरे तुम्हारे दादाजी और मैं बहुत अच्छे दोस्त हैं। बच्चों को जन्म देना बहुत आसान होता है सावित्री बहन, पर उन्हें अच्छी परवरिश कौन देगा? पड़ोसी। ए बुड्ढे, मुझे जो सुनाना है सुना ले। मेरी माँ को कुछ भी कहा ना तो बहुत सटकेला इंसान हूं। इतना मारूंगा कि भूल जाएगा कि तू सरपंच है, समझा? जानती हूँ, कॉलर भी पकड़ा था ना। ये लो, खा लो। हे, टैमरिंड एज इंडिका। मैं जानता हूँ लड़कियां सोचती कुछ है कहती कुछ है, पर तुम्हारी बातें समझ में नहीं आती। एक्चुअली मेडिसिन सीट के लिए 4 साल पढ़ाई की है, इसलिए सारी चीजों को उसके साइंटिफिक नाम से बुलाने की आदत हो गई है। हैं? हैं?